हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम जा रहे हैं कार वॉश करने के लिए। तो अपना जो कार्ड होता है गाड़ी का वो यहाँ पे रजिस्टर्ड करना पड़ता है एंड देन फिर कार वॉश के लिए इसके अंदर जाके ऑटोमेटिक गाड़ी वॉश होके निकलती है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। एंड अपने को गाड़ी के बाहर निकलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऐसे ही इसी तरीके से कार वॉश हो जाती है। साइड से बोलो, ऊपर का साइड बोलो या गाड़ी का बैक साइड बोलो, गाड़ी वॉश हो जाती है। एंड आप जैसे कि देख पा रहे हो पानी सब साथ में, और गाड़ी भी ऑटोमेटिक थोड़ा मूव होती रहती है। एंड हम यहाँ से निकलने के बाद हम पहुँच गए गाड़ी लेने के लिए, जो कि हमारी सेकंड का थर्ड कार बोल सकते हो, क्योंकि हमारी जो एक गाड़ी थी किया कडेंजा, उसको हमने ट्रेड करके नया ये इन्फिनिटी का Q50 लिए, जो कि हाइब्रिड है। एंड फिर हम आ गए घर पे गाड़ी लेके, और अब ये यश पूजा कर रहा है। एंड आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू सो मच। बाय बाय।